बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जी? उम्मीद है कि जी आप माशाल्लाह सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपनी हिफाजत में रखे। आज मैं बहुत ही जल्दी बहुत ही छोटी सी रेसिपी लेके आई हूँ आलू और धनिए की। 1.5 किलो आलू लिए हैं, इसकी अच्छी तरह वॉश किया, कटिंग किया और 2 अदद मैंने प्याज लिए हैं। पा के करीब मैंने घी लिया, इसके अंदर प्याज को अच्छी तरह फ्राई किया। अदरक और लहसुन हरी मिर्च की मैंने पेस्ट को ग्राइंड करके और इसके अंदर ऐड कर दी। इसकी हम करेंगे जी बनाई। माशाल्लाह इसकी बहुत ही ज़बरदस्त खुशबू आ रही है लहसुन और अदरक की और प्याज की। और 2 छोटे दरमियाने साइज़ के मैंने टमाटर ऐड किए हैं। टमाटर तो जी देखो जी बहुत ही महंगे हो चुके हैं, हाथ भी नहीं लगा सकते सीधे उन टमाटर। और 1/2 टी स्पून मैंने इसके अंदर नमक ऐड किया। 2 टीस्पून मैंने इसके अंदर रेड चिली पाउडर ऐड किया। 1/2 टी स्पून मैंने इसके अंदर हल्दी ऐड की है और थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया कि मसाला लग नहीं जाए। इसकी करेंगे जी बुनाई। और एक गट्ठी मैंने धनिए की ली है जी, इसको मैंने कटिंग किया, अच्छी तरह वॉश किया। और ये देखिए माशाल्लाह कितनी ज़बरदस्त इसकी लुक आ रही है। और इसकी करेंगे जी 1 से 2 मिनट भुनाई और इसके अंदर ऐड कर देंगे जी कटिंग किए हुए आलू। माशाल्लाह से अच्छी तरह इसको कर दें जी मिक्स। अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लगा, मेरी वीडियो आपने मज़ीद देखनी है तो मेरे चैनल को कर दें जी सब्सक्राइब, ज़्यादा से ज़्यादा कर दें जी शेयर अपने प्यारे प्यारे हाथों से। और इसके अंदर मैं ऐड करूँगी जी 1.5 गिलास पानी का और इसको 10 से 12 मिनट लगेंगे जी। ये देखें माशाल्लाह बन के हमारे आलू रेडी हो गए। मुझे अपनी दुआ में याद रखें। जज़ाकल्लाह खैर।